कैसे हो गया भाई आपने काम बोल सकते हो। आज आपका ये पल्सर NS 125 सीसी। तो ये बाइक इस गाड़ी में क्या है, चलने में गड्ढे में बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है, पीछे से बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा है। तो मैं पहले तो चला के राइड करके चेक करता हूँ क्या दिक्कत निकलती है, फिर आपको मैं बताता हूँ। तो पहले एक बार इसकी राइड ले लेता हूँ, राइड लेने में फिर आपको बताता हूँ। आपको बताता हूँ गाड़ी पल्सर 125 NS न्यू मॉडल पल्सर है। तो मैं इसमें राइड लेके फिर रखा तो गाइस जो कस्टमर केयर था वो बात बिल्कुल सही निकली। गाड़ी बहुत ज़्यादा गड्ढे में आवाज़ कर रही है। तो चेक करते हैं शॉकर में कमी है या कोई बोल्ट वगैरह लूज है या सस्पेंशन वगैरह चेक करते हैं। तो चेक करते हैं, चेक करना चालू, लेकिन आवाज़ पीछे से आगे से नहीं है। तो बीच स्टैंड में लगा देते हैं। देखा आपको बाइक का नाम पास दिखाओ, बाइक गाड़ी का नाम दिखाओ NS 125 सीसी पल्सर। तो जो आवाज़ आ रही है गड्ढे में जाने पर आ रही है। गड्ढे में यदि कोई दबाव पड़ रहा है तो ये बहुत ज़्यादा आवाज़ है। ये आपको आवाज़ सुनाई दे रही होगी। तो पहिए वगैरह के नट वगैरह पहले चेक कर लेते हैं और चैन लॉक चेक कर लेंगे। तो अपने बैच को कौन लेके आओ। इसके नट वगैरह फुल टाइट है। बैरिंग भी ठीक है इसका। चिमटे की बुश भी ठीक है। तो दिक्कत आ सकती है। दिखाओ चैन भी ठीक है इसकी, चैन भी ज़्यादा लूज नहीं है। तो चेक करते हैं। तो एक बार इसका जहाँ तक है सोकर चेक कर लेते हैं। देखो ना, क्योंकि इसमें झटका ज़्यादा लग रहा है। तो इसकी सीट ओपन कर लेते हैं। सीट ओपन करके फिर चेक करते हैं। गैस सीट ओपन कर ली। ओह माय गॉड, ये तो बहुत ज़्यादा बड़ी दिक्कत है। पास लेके आओ गाइस। ये देखो इस शॉकर का बोल्ट बिल्कुल बाहर आ रखा है। कितना रिक्सी है ये देखो, आपको दिखाता हूँ। ये बिल्कुल लूज पड़ा है, ये बिल्कुल लूज है ये। तो आपको चेक कराता हूँ। और इसमें सिंगल ही शॉकर है, डबल शॉकर नहीं। अगर इसके बोल्ट निकले तो बहुत ज़्यादा एक्सीडेंट होने के चांस थे। यहाँ दिखाओ, ये बिल्कुल आर पार होता है। बिल्कुल शॉकर का बोल्ट इसका निकल गया, जिसकी वजह से ये दिक्कत दे रहा है। तो मैं आपको दिखाता हूँ। नीचे दिखाओ, नीचे दिखाओ शॉकर का बोल्ट मुझे गिरा पड़ा है। तो गाइस इसका तो नीचे का, ऊपर का तो बोल्ट देख लिया हमने, जो ये बिल्कुल लूज पड़ा है। नीचे का चेक कर लेते हैं। तो नीचे का बोल्ट तो देखो ऐसा होता है। और ये देखो ये रहा। अब उस साइड लेके आओ, उस साइड चेक कराओ, उस साइड लेके आओ। तो गाइस इतना बोल्ट बाहर निकला रहता है। ये कम से कम आधे इंची बोल्ट बाहर निकला रहना चाहिए, ताकि हमें पता चल जाए कि बोल्ट हमारा टाइट है कि लूज है। ये बोल्ट देखो आधे इंची इस साइड बाहर निकला हुआ। ये अगर गड्ढे में जाती थोड़ी देर और तो बाहर निकल जाए। मैं आपको दिखाता हूँ कि ये गड्ढे में गई, मैं गाड़ी दबाता हूँ। ये देखो ये पूरा बाहर आ गया। देखो पूरा शॉकर बोल्ट बाहर आ गया। ये तो कितनी ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। शॉकर बोल्ट निकलती है, गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता, चोट लगने के चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते। तो आपको क्या करना था, इसमें जिससे सर्विस कराई है उसको ये जरूर देखना चाहिए था। क्योंकि यहाँ इसका एयर फिल्टर भी होता है, बैटरी भी यहीं पर है। भाई ने भी एजेंसी में, बजाज की एजेंसी में मात्र 20 से 25 दिन पहले सर्विस कराई है। ये शॉकर बोल्ट चेक नहीं करा, इसकी वजह से इनका एक्सीडेंट हो सकता था और काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो जाता, चोट लग जाती। तो हमसे क्या करेंगे, बोल्ट को चेक करेंगे। पहले बोल्ट को बाहर निकालेंगे। बोल्ट की चूड़ी तो ख़राब नहीं है, चूड़ी ख़राब अगर सही होगी तो फिर इसको टाइट करेंगे। तो पहले इसको बाहर निकाल लेते हैं। बाहर निकाल के पहले चेक करते हैं कि चूड़ी तो खराब होने के कारण बाहर तो नहीं आ गई है।
गाइस ये देखो चूड़ी बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, कोई कमी नहीं है। ये सिर्फ लापरवाही हुई है, जिस मैकेनिक ने इसकी सर्विस करी है उसने सही ढंग से इससे देखा नहीं है। अगर वो देख लेता सर्विस करने के दौरान तो ये हादसा होने से टल जाता। अभी फिलहाल टल गया है क्योंकि भैया ने मुझे बताया तो साथ मैंने चेक करा, क्योंकि जो आवाज़ आई थी पीछे कुछ है नहीं, इसके सिंगल शॉकर है, डबल शॉकर है नहीं, और एक ही शॉकर पर डिपेंड करती है गाड़ी। तो हमें इसका जरूर चेक, कभी भी गाड़ी सर्विस पे आया तो हमें शॉकर हम तो चेक करते ही करते, लेकिन और जितने भाइयों सर्विस करने वाले या करवाने वाले तो ये जरूर चेक कराए। जिसमें सिंगल शॉकर है नट बोल्ट जरूर चेक कराए। सिंगल बोल्ट को चेक करने में कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, आपका ज़्यादा टाइम ख़राब नहीं होगा। तो इसकी वजह से बहुत ज़्यादा बड़ा हादसा हो जाता, खुद भी चोट लगती, जो पीछे आता है उसको भी चोट लगती है। गाड़ी ये रेसिंग बाइक है, तो जितनी भी रेसिंग बाइक लेते हो गाड़ी भाई तेज चलाएंगे, धीरे नहीं चलाएंगे। तो नीचे वाले मैंने बिल्कुल नीचे वाले भी चेक करेंगे, इसकी चूड़ी बिल्कुल सही है। तो पहले इसको हम लगा लेते हैं, लगा के फुल टाइट कर लेते हैं। कितनी बार ऐसा होता है कि चूड़ी खराब होने के कारण भी निकल जाता है, लेकिन चूड़ी बिल्कुल सही है। थोड़ी लापरवाही हुई है सर्विस के दौरान, तो कभी भी आप भी कराएं भाई सब सर्विस वगैरह से, तो इसका ध्यान रखना आपको। जैसे हम टाइट कर लेंगे, थोड़ा टाइट करके फिर नीचे वाला बोल्ट भी चेक करेंगे एक बार, कहीं वो लूज तो नहीं है। बाकी इसके सारे जितने भी नट बोल्ट है, अगले पेन के व्हील के नट बोल्ट वगैरह सब चेक करेंगे, ताकि इसके अलावा कोई और बोल्ट तो लूज नहीं रह गया। क्योंकि क्या होता है जब गाड़ी हम तेज चलाते हैं जब गाड़ी वाइब्रेशन होती है तो कितने नट बोल्ट वगैरह भी लूज हो जाते हैं, तो उसको भी चेक करेंगे। फिलहाल इसको पहले हम टाइट कर लेते हैं, उसके टाइट करने के बाद पहले नीचे वाला बोल्ट चेक करेंगे, फिर सारा नट बोल्ट चेक करेंगे इसके। तो पहले जल्दी से टाइट कर लेते हैं इसको। तो गैस ये देखो मुझे बोल्ट फुल अच्छी तरह से टाइट कर दिया। मैंने आपको पहले ही बताया था कम से कम आधे इंच बाहर निकलना चाहिए। तो पास से दिखाया था, देखो गैस ये पूरा बाहर निकल गया और चूड़ी भी बिल्कुल इसकी सही है, नई की तरह है। तो गैस हमारा बोल्ट टाइट हो गया। अब पहले नीचे चेक करते हैं, ये दिखाओ का साउंड देखो, जो पहले साउंड आ रहा था चेक करते हैं। अब गैस बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रहा है इसमें, बिल्कुल आवाज़ सही होगा। नीचे वाला बोल्ट और चेक कर लेंगे एक बार। तो गैस नीचे वाला बोल्ट बिल्कुल सही है, क्योंकि क्या होता है ये जो ये वाला एरिया है यहाँ पानी डस्ट वगैरह रहता है, तो वैसे भी जंग खा जाता है। जंग खाने के कारण ये बोल्ट जल्दी खुलता नहीं है। जो ऊपर वाला ये बिल्कुल साफ़ एरिया में है, बिल्कुल साफ एरिया में क्या होता है ये बिल्कुल क्लीन रहता है, जिसकी वजह से लोड पड़ने से कितना बार लूज हो जाता है। नीचे वाला जंग खाने के कारण खुद नहीं लूज होता। तो ये हमने जो था हमने चेक कर लिया। अगला पेज का व्हील का नेट और चेक कर लेते हैं। इधर लेके आओ। ये भी ठीक है फिलहाल। तो गाइस जो हमारी दिक्कत थी मेन इसी की थी, शॉकर की आवाज़ थी। पीछे से साउंड आ रहा था, आगे से साउंड मैं पहले बार आपको बता रहा था वीडियो में, आगे से साउंड नहीं आ रहा। कस्टमर की भी यही जो प्रॉब्लम थी, जो पीछे से साउंड आ रहा है। और कई बार बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी, कई बार कम आ रही थी। तो शुक्र है कोई हादसा नहीं हुआ, हादसा होने से टल गया। अगर आपकी गाड़ी में ऐसी कभी दिक्कत आती है, सिंगल शॉकर खास कर इसकी सिंगल शॉकर हो, एक बार को डबल शॉकर में बंदा बच जाता, लेकिन सिंगल शॉकर में बचने की कोई चांस नहीं होती। तो कभी भी आपकी गाड़ी में ऐसा साउंड आए तो इसके शॉकर के बोर्ड को जरूर चेक कर लें। अगर मैकेनिक पास जाने का समय मिले तो खुद सीट खोल के आप चेक कर सकते हैं, कोई ज़्यादा बड़ा काम नहीं है। अगर आपको लगता है लूज है तो मैकेनिक को जाके चेक करा लें। तो उसको हम पैक कर लेते हैं, फिर चला के देखते हैं ये हमारी दिक्कत सॉर्ट आउट हुई कि नहीं हुई, आवाज़ आ रही है कि बंद हुई। इसको जल्दी से लगा लेते हैं।
तो गैस की सीट फटाफट लगा लेते हैं। सीट लगाने के बाद फिर राउंड लेके फिर आपको दिखाता हूँ, बताता हूँ क्या दिक्कत है। तो सीट लगा ली हमने, राउंड ले लेते हैं। राउंड लेने के बाद फिर पता चलेगा कि हमारी दिक्कत छोटा हुई कि नहीं हुई। की लगा लेते हैं इसकी हम। तो मैं इसके राउंड लेके फिर आपको बताता हूँ टेस्ट राइड लेके कि हमारी दिक्कत सॉर्ट आउट हुई कि नहीं हुई। वॉइस बिल्कुल आवाज़ बंद हो चुकी है, बिल्कुल भी साउंड नहीं है, बिल्कुल सही हो गई है। जो हमारी दिक्कत थी बिल्कुल सॉर्ट आउट हो गई है। तो जो आवाज़ थी वो सॉकर की बोल्ट की आवाज़ थी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट ना भूलें, और ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और कभी भी आगे गाड़ी में साउंड आया तो इसको करना ना भूलें। थैंक यू सो मच।